भक्त अमरनाथ मुकुट सुमणियों की सुप्रभा का जो भासक, पाप रूप अति सघन तिमिर का ज्ञान दिवाकर सानाशक। भवजल पतित जनों को जिसने दिया आदि में अवलंबन, तिनके चरण कमल को करते सम्यक बारंबार नमन। सकल वांग्मय तत्व बोध से उद्भव पटुतर धीधारी, उसी इंद्र की स्तुति से है वंदित जग जन मनहारी। अति आश्चर्य की स्तुति करता उसी प्रथम जिन स्वामी की, जगनामी सुखधामी तद्भव शिवगामी अभिरामी की। स्तुति को तैयार हुआ मैं निर्बुद्धि छोड़ के ला, वे के जनों से अर्चित है प्रभु मंद बुद्धि की रखना ला। जल में पड़े चंद्रमंडल को बालक बिना कौन मतिमान, सहसा उसे पकड़ने वाली प्रबल इच्छा करता गतिमान। हे जिन चंद्र कांति से बढ़कर तब गुण विपुल अमल अति श्वेत, कह न सके नर हे गुण सागर, सुर गुरु के समबुद्धि समेत। नक्र चक्र मक्रादि जंतुयुत प्रलय पवन से बड़ा पार, कौन भुजाओं से समुद्र को हो सकता है कर ले पार। वह मैं हूँ कुछ शक्ति न रख कर भक्ति प्रेरणा से लाचार, करता हूँ स्तुति प्रभु तेरी जिसे न पौर्वा पर्य विचार। निज शिशु की रक्षार्थ आत्मबल बिना विचारे क्या न मृगी, जाती है मृगपति के आगे शिशु स्नेह में हुई रंगी। अल्पाश्रुत हूँ श्रुतवानों से हास्य कराने का ही धाम, करती है वाचाल मुझे प्रभु भक्ति आपकी आठों याम। करती मधुर गान पे को मधु में जग जन मन हर अति अभिराम, उसमें हेतु सरस फल फूल से युत हरे भरे तरुआ। जिनवर की स्तुति करने से चिर संचित भवि जन के पास, पल भर में भग जाते निश्चित इधर उधर अपने ही आप। सकल लोक में व्याप्त रात्रि का भ्रमर सरीखा काला ध्वान, प्रातः रवि की उग्र किरण लख हो जाता क्षण में प्राणा। मैं मतिहीन दीन प्रभु तेरी शोध
असली मोती में हे भगवान। दूर रहे स्तोत्र आपका जो कि सर्वथा है निर्दोष। पुण्य कथा ही किंतु आपकी हर लेती है कलमश कोश। प्रभा प्रफुल्लित करती रहती शर के कमलों को भरपूर। फेंका करता सूर्य किरण को आप रहा करता है दूर। त्रिभुवन तिलक जगत पति है प्रभु सद्गुरु के गुरुवर। सद्भक्तों को निज सम करते इसमें नहीं अधिक आश्रय। स्वाश्रित जन को निज सम करते धनी लोग धन धरनी से। नहीं करे तो उन्हें लाभ क्या उन धनिकों की करनी से। है अनिमेष विलोकनीय प्रभु तुम्हें देख कर परम पवे। तोषित होते कभी नहीं है नयन मानवों के अन्य। चंद्र किरण सम उज्ज्वल निर्मल क्षीरोदधि का कर जलपान। कालोदधि का खारा पानी पीना चाहे कौन कुमार। जिन जितने जैसे अणुओं से निर्मापित प्रभु तेरी दे। थे उतने वैसे अणु जग में शांत रागमय निसंदेह। हे त्रिभुवन के शिरोभाग के अद्वितीय आभूषण रूप। इसीलिए तो आप सरीखा नहीं दूसरों का है रूप। आपका मुख अति सुंदर सुर नर उरग नेत्रहारी। जिसने जीत लिए सब जग के जितने थे उपमाधारी। कहाँ कलंकी बंक चंद्रमा रंक समान कीट सादी। जो पलाश साफी का पड़ता दिन में हो करके छवि छीन। तब गुण पूर्ण शशांक कांतिमय कला कलापों से बढ़ के। तीन लोक में व्याप रहे हैं जो कि स्वच्छता में चढ़ के। विचरे चाहे जहाँ की जिनको जगन्नाथ का एक आधार। कौन माई का जाया रखता उन्हें रोकने का अधिकार। मद की छकी अमर ललनाए प्रभु के मन में तनिक विकार। कर न सकी आश्चर्य कौन सा रह जाती है मन को मार। गिर गिर जाते प्रलय पवन से तो फिर क्या वह मेरु शिखर। हिल सकता है रंच मात्र भी
आकर झंझावात प्रखर। धूप न बत्ती तेल बिना ही प्रकट दिखाते तीनों लोग। गिर के शिखर उड़ाने वाली बुझा न सकती मारुत झोंक। तिस पर सदा प्रकाशित रहते, गिनते नहीं कभी दिन रात। ऐसे अनुपम आप दीप है, स्वपर प्रकाशक जग विख्यात। अस्त न होता कभी न जिसको, ग्रस पाता है राहु प्रबल। एक साथ बतलाने वाला, तीन लोक का ज्ञान विमल। रुकता कभी प्रभाव न जिसका, बादल किया करके हो। ऐसी गौरव गरिमा वाले आप अपूर्व दिवाकर को। मोह महातम दलने वाला, सदा उदित रहने वाला। राहु न बादल से दबता पर, सदा स्वच्छ रहने वाला। विश्व प्रकाशक मुख सरोज का, अधिक कांतिमय शांति स्वरूप। है अपूर्व जग का शशि मंडल, जगत शिरोमणि शिव का हो। नाथ आपका मुख जब करता, अंधकार का सत्यानाश। तब दिन में रवि और रात्रि में चंद्रबिंब का विफल प्रयास। धान्य खेत जब धरती तल के पके हुए हो अति अभिराम। शोर मचाते जल को लादे, हुई घनों से तब क्या काम। जैसा शोभित होता प्रभु का, स्वपर प्रकाशक उत्तम ज्ञान। हरिहरादि देवों में वैसा, कभी नहीं हो सकता। अति ज्योतिर्मय महारतन का, जो महत्व देखा जाता। क्या वह किरणाकुलित कांच में, हरि कभी लेखा जाता। हरिहरादि देवों का ही मैं मानूं उत्तम अवलोकन। क्योंकि उन्हें देखने भर से, तुझसे तोषित होता मन है। परंतु क्या तुम्हें देखने से ही स्वामिन मुझको ला। जन्म जन्म में लुभा न पाते, कोई यह मेरा मिता। सौ सौ नारी सौ सौ सुत को, जनती रहती सौ सौ ठौर। तुमसे सुत को जनने वाली, जननी महती क्या है और। तारागण को सर्व दिशाएं, धरे नहीं कोई खाली। पूर्व दिशा ही पूर्ण प्रतापी, दिन पति को जनने वाली।
है अमर आपका, इसीलिए कहलाते बोल। भुवनात्रय के सुख संवर्धक, अतः तुम्ही शंकर हो शुभ। मोक्ष मार्ग के आद्य प्रवर्तक, अतः विधाता कहे गणेश। तुम सम अवनी पर पुरुषोत्तम, और कौन होगा अखिलेश। तीन लोक के दुख हरण करने वाले हैं तुम्हें नमन। भूमंडल के निर्मल भूषण, आदि जिनेश्वर तुम्हें नमन। हे त्रिभुवन के अखिलेश्वर हो, तुमको बारंबार नमन। भवसागर के शोषक पोषक, भव्य जनों के तुम्हें नमन। गुण समूह एकत्रित होकर, तुझ में यदि पा चुके प्रवेश। क्या आश्चर्य ना मिल पाए हो, अन्य आश्रय उन्हें जिनेश। देव कहे जाने वालों से, आश्रित होकर गर्वित दोष। तेरी ओर न झांक सके वे, स्वप्न मात्र में ही गुण को। उन्नत तरु अशोक के आश्रित, निर्मल किरणोन्नत वाला। रूप आपका दिखता सुंदर, रमहर मनहर छवि वाला। वितरण किरण निकटतम हारक, दिन कर धन के अधिक समीप। नीलाचल पर्वत पर होकर, नीरांजन करता ले दीप। मणिमुक्ता किरणों से चित्रित, अद्भुत शोभित सिंहासन। कांतिमान कंचन सा दिखता, जिस पर तव कमनीय वदन। उदयाचल के तुंग शिखर से, मानो सहस्र रश्मि वाला। किरण जाल फैला कर निकला, हो करने को जियाला। धुरते सुंदर चंवर विमल, अति नवल कुंद के पुष्प समान। शोभा पाती देह आपकी, रौप्य धवल सी आभा। कनकाचल के तुंग शंभ से, झर झर झरता है निर्झर। चंद्र प्रभा सम उछल रही हूँ, मानो उसके ही तट पर। चंद्र प्रभा सम झल्लरियों से, मणिमुक्ता मैं अति कमनी। दीप्तिमान शोभित होते हैं, सिर पर छत्र त्रय भवनी। ऊपर रह कर सूर्य रश्मिका, रोक रही है प्रखर प्रताप। मानो वे घोषित करते हैं, त्रिभुवन के परमेश्वर आप। ऊंचे स्वर से करने वाली सर्व दिशा
कुसुम मनोहर पारिजात एवं मंदार, गंधोदक की मंद वृष्टि करती है प्रमुदित देव उदार, तथा साथ ही नभ से बहती धीमी धीमी मंद पवन, पंक्ति बांध कर बिखर रहे हो मानो तेरे दिव्य वचन। तीन लोक की सुंदरता यदि मूर्तिमान बन कर आवे, तन भामंडल की छवि लख कर तब सन्मुख शर्मा जावे। कोटि सूर्य के ही प्रताप सम किंतु नहीं कुछ भी आता, जिसके द्वारा चंद्र सुशीतल होता निष्प्रभ अपने आप। मोक्ष स्वर्ग के मार्ग प्रदर्शक प्रभुवर तेरे दिव्य वचन, करा रहे हैं सत्य धर्म के अमर तत्व का दिग्दर्शन। सुनकर जग के जीव वस्तुता कर लेते अपना उद्धार, इस प्रकार परिवर्तित होते निज निज भाषा के अनुसार। जगमगात नख जिसमें शोभे जैसे नभ में चंद्र किरण, विकसित नूतन सरसी रूह संग हे प्रभु तेरे विमल चरण। रखते जहाँ वहीं रचते हैं स्वर्ण कमल सुर दिव्य लला, अभिनंदन के योग्य चरण तव भक्ति रहे उनमें अभिराम। धर्म देशना के विधान में था जिनवर का जो ऐश्वर्य, वैसा क्या कुछ अन्य को देवों में भी दिखता है सौंदर्य। जो छवि घोर तिमिर के नाशक रवि में है देखी जाती, वैसी ही क्या अतुल कांति नक्षत्रों में लेखी जाती। लोल कपोलों से झरती है जहाँ निरंतर मद की धार, होकर अधिमत मत की जिस पर करते हैं भौरे गुंजार। क्रोधासक्त हुआ यो हाथी उद्धत ऐरावत सा काल, देख भक्त छुटकारा पाते पाकर तब आश्रय तत्काल। क्षत विक्षत कर दिए गजों के जिसने उन्नत गंड स्थल, कांतिमान गज मुक्ताओं से पाट दिया हो अवनी तल। जिन भक्तों को तेरे चरणों की गिर की हो उन्नत ओट, ऐसा सिंह छलांगे भर कर क्या उस पर कर सकता चूक। प्रलय काल की पवन उठाकर जिसे बढ़ा दे
करती है उस ही बार। कंठ कोकिला सा अति काला, क्रोधित हो फण किया विशाल। लाल लाल लोचन करके यदि झपटे नाग महाविकराल। नाम रूप तव अहिदमनी का, लिया जिन्होंने हो आश्रय। पग रख कर निशंक नाग पर, गमन करे वे नर निर्भय। जहाँ अश्व की और गजों की चीत्कार सुन पड़ती घोर। शूरवीर नभ की सेनाएं रव करती हो चारों ओर। वहाँ अकेला शक्तिहीन नर, जप कर सुंदर तेरा नाम। शूर्य तिमिर सम शूर सैन्य का, कर देता है काम तमाम। रण में भालों से वेधित गज, तन से बहता रक्त अपार। वीर लड़ाकू जहाँ आतुर है, रुधिर नदी करने को पार। भक्त तुम्हारा हो निराशतः, लख अरिसेना दुर्जय रूप। तव पादार विंद पा आश्रय, जय पाता उपहार स्वरूप। वह समुद्र के जिसमें होवे मच्छ मगर एवं घड़ियाल। तूफान लेकर उठते होवे भयकारी लहरें उतान। भंवर चक्र में फंसी हुई हो बीचों बीच अगर जलियान। छुटकारा पा जाते दुख से, करने वाले तेरा ध्यान। असहनीय उत्पन्न हुआ हो, विकट जलोदर पीड़ा भार। जीने की आशा छोड़ी हो, देख दशा दयनीय पार। ऐसे व्याकुल मानव पाकर, तेरी पद रज संजीवन। स्वास्थ्य लाभ कर बनता उसका, कामदेव सा सुंदर तन। लोह श्रृंखला से जकड़ी है, नख से शिख तक देह समस्त। घुटने जंघे छिले बेड़ियों से अधीर जो है अति त्रस्त। भगवन ऐसे बंदी जन भी, तेरे नाम मंत्र की जान। जप कर गति